वाह, ये तो एक पिकअप है। पिकअप एक ऐसी गाड़ी है जो चीजों को लेकर जा सकती है। क्या हम इसे जोड़ सकते हैं? चलो ट्राई करते हैं। वाह, हमने कर दिया। वाह, ये तो एक एम्बुलेंस है। एम्बुलेंस एक ऐसी गाड़ी है जो लोगों को जल्द से जल्द हॉस्पिटल पहुंचाती है। क्या हम इसे जोड़ सकते हैं? वाह, हमने कर दिया।
वाओ, ये तो एक टैक्सी है। टैक्सी एक ऐसी छोटी गाड़ी है जो लोगों को एक जगह से दूसरे जगह ले जाती है और इसके बदले वो लोगों से पैसा लेती है। क्या हम इसे जोड़ सकते हैं? चलो ट्राई करते हैं। वाह, हमने कर दिया।